वीडियो एक एंड बार तक सूखा देखें, से सारी मजा जल आएगा। परियां मर रही होती बहुत हैं, तो ये अच्छी तीनों अच्छी दोस्त कहानियां हैं। तोता, वीडियो कबूतर और पसंद आए तो लाइक चूहा और सबकी सब्सक्राइब जान बचाने की सोचता है। तोता फावड़ा से गड्ढा खोदता है और देखते देखते तोता बहुत सारे तालाब बना देता है। फिर चूहा कबूतर की पीठ पर बैठकर आसमान में उड़ जाता है और बारिश वाले बादलों पर पहुंच जाता है। फिर बादलों को अपने दांतों से कुतर देता है और जोरों की बारिश होने लगती है। फिर सारे तालाब पानी से भर जाते हैं। फिर तीनों एक एक करके सारी जलपरियों को तालाब में ले जाकर छोड़ देते हैं। सारी जलपरियों की जान बच जाती है, लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।